वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल रवि हेल्थ केयर यूपी 90 में आपका स्वागत है। मैं आपको आज बहुत ही बेहतरीन बहुत ही अच्छा सिरप बताने जा रहा हूं जो कि बच्चों में बहुत ही यूजफुल है। यह सिरप एमोक्सिसिलिन है, एंटीबायोटिक सिरप है ये, जो कि छोटे बच्चों में बहुत ही यूज होता है। 30 ml का यह सिरप होता है। इसका नाम एमोक्सिसिलिन है, जो कि इसका उपयोग सबसे ज़्यादा जुखाम, बुखार, सूखी खांसी, यूटीआई इन्फेक्शन या कोई घाव हो गया हो, घाव के सूखने में बहुत ही मदद करता है यह सिरप मार्केट में आपको 72 रुपये का मिल जाएगा। आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में 72 रुपये का आपको मिल जाएगा। इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट है 11/2023 और एक्सपायरी डेट है 4/2025। इसका उपयोग बहुत ही आसान है, कोई भी कर सकता है। यह पाउडर फॉर्म में होता है, ये देखिए पाउडर फॉर्म में, और डिस्टिल वाटर भी इसके साथ में मिलता है। ये देखिए ये डिस्टिल वाटर 30 ml का डिस्टिल वाटर होता है, जो कि इसमें डाल के सिरप बनाया जाता है। यह सिरप बहुत ही अच्छा पॉपुलर सिरप होता है। ये देखिए एमोक्सिसिलिन ओरल सिरप है, बहुत ही यूजफुल है, जो कि जुखाम में, खांसी में, यूटीआई इन्फेक्शन हो और घाव सूखने में बहुत ही हेल्पफुल होता है ये। थैंक यू।